उत्तर प्रदेश में बड़ा संघर्ष बना हुआ है इन दिनों। संघर्ष है कोडिन सिरप को लेकर। जी हां, यूपी में दो जुमले अखिलेश यादव बहुत चला रहे हैं, कोडिन माफिया और कालीन माफिया। आज तीन शब्द योगी ने भी जोड़ दिए, नमूना, फातिहा और सिपाही सपाई। विधानसभा की कार्रवाई में आज योगी फॉर्म में थे और अखिलेश आउट ऑफ फील्ड थे। मुद्दा बना कोडिन कफ सिरप। योगी ने नाम तो किसी का नहीं लिया, लेकिन पहले दो नमूनों की बात कर दी, एक दिल्ली वाला, एक लखनऊ वाला। फिर फोटो दिखाए जिनमें कोडीन के तस्कर समाजवादी पार्टी नेताओं के संग गलबहियां कर रहे थे। उसके बाद जो कहा तो और चिढ़ाने वाला था। उन्होंने कहा कि सपा वाले बुलडोजर की डिमांड कर रहे हैं, बुलडोजर चले तो चिल्लाना मत। बयान का मतलब साफ है, कोडिन सिरप मामले में समाजवादी पार्टी के कई नाम अभी और फंसने वाले हैं और इसकी आंच बहुत ऊपर तक जाने वाली है। 2027 के चुनाव में कोडिन का सिरप किस पर रिएक्शन करेगा,